स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में। तो चलिए आज मैजिक पैड कॉम्बो को अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या आप लोग को देखने को मिलता है। दोस्तों मैंने अब ये बॉक्स को अनबॉक्स करना स्टार्ट किया है। बहुत मेहनत से इसको कट करना पड़ रहा। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं दोनों ओर से कट हो चुकी है और ये गया, बॉक्स ओपन हो गया। सामने ही आपको फ्रंट पे ही एक माउस और एक कीबोर्ड का कॉम्बो देखने को मिल जाएगा। फिलहाल कवरिंग हटाते हैं और देखते हैं माउस को साइड रखा जाए और कीबोर्ड पर नज़र डालते हैं। कीबोर्ड अच्छा खासा प्रीमियम क्वालिटी का लग रहा है कीबोर्ड, बट प्लास्टिक बॉडी है। और देखिए जैसा कि आप लोग की भी सॉफ्ट है और पीछे ऑन ऑफ बटन और एक कनेक्ट करने के लिए बटन होता है। मेनली इसको ब्लूटूथ से ही कनेक्ट करते हैं सब। और ये बैटरी सेक्शन 2 AAA का बैटरी लगता है इसमें। और माउस बहुत अच्छा, माउस को देखकर प्रीमियम क्वालिटी का फील आता है। और एक दिक्कत है कि ये इसमें बैटरी नहीं लगता और ये रिचार्जेबल है। पकड़ने में भी ठीक ठाक लग रहा है। तो देखते हैं इसको यूज करके कुछ दिन के बाद नेक्स्ट रिव्यू देंगे कैसा लगा। तब तक के लिए धन्यवाद।